ਆਦੀ ਦਲੀਲ ਏਵੇ ਦੇਖੋ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵੇਂਦਿਆ ਸਾਡਾ ਤੁਹਾਡਾ ਈਮਾਨ ਏਵੇ ਅਗਰ ਰਾਤ ਦੀ ਤਰੀਕੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਤ ਦੇ ਅੰਧੇਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਨਾਬ ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦੇ ਪੱਥਰ ਤੇ ਕਾਲੀ ਚਿਉਂਟੀ ਚੱਲਦੀ ਏ ਉਸ ਚਿਉਂਟੀ ਦੇ ਚੱਲਣ ਦੇ ਜਨਾਬ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਨੂੰ ਰੱਬ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਰੱਬ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਇਤਨਾ ਰੱਬ ਬਰੀਕ ਵੀ ਨੇ ਉਹ ਰੱਬ ਮੇਰੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਵੇਂਦਾ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਰਫੀਕੁਨ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਨਰਮੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਉਸ ਅਮਲ ਨੂੰ ਉਸ ਫੇਲ ਉਸ ਕਿਰਦਾਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਵੇ ਤੇ ਬਾਪ ਆਖੇ ਜਾ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਮਾਂ ਵੇਖ ਲਵੇ ਤੇ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਾਲ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਭਾਈ ਵੇਖ ਲੈਣ ਤੇ ਜਨਾਬ ਐਸੇ ਐਸੇ ਕਿਰਦਾਰ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹਦਾ ਮੁਸਤਕਿਲ ਤੌਰ ਤੇ ਬਾਈ ਕਾਟ ਹੀ ਕਰ ਦੇਣ ਸਾਡੇ ਘਰ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਤਲਕ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੀਚ ਹਰਕਤਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵਖਾਉਣ ਦੇ ਕਾਬਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਏ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਐਸੇ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤਲਕ ਨਿਸਬਤ ਜੋੜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕੰਨੀ ਕਤਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜੋੜਨ ਲੱਗਿਆਂ ਅਗਰ ਬਾਤ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਗੱਲ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਕਰਕੇ ਟਾਲ ਮਟੋਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਾਲੀ ਕਰਾਮ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਰਫੀਕੁਨ ਸਾਥੀ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰੋ ਬਈ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਰਫੀਕੁਨ ਯੁਹਿੱਬੁਰ ਰਿਫਕਾ ਅੱਲਾ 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 ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਬੜਾ ਹੀ ਰਫੀਕ ਹੈ ਬੜਾ ਹੀ ਨਰਮ ਹੈ ਕੀ ਮਾਨਾ ਅੱਲਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਂਦੇ ਨੇ ਐਸੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਵੀ ਲੋਕ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਾਲੀ ਕਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਹੱਦਾਂ ਪਾਰ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀਆਂ ਬਗਾਵਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਔਰ ਜ਼ੇਰ ਜ਼ਰਦਸਤ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ੇਰੇ ਸਾਇਆ ਨੇ ਜਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਇਹਨੂੰ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਸਦੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਇਸ ਬਾਤ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਇਸਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੌਲਤਾਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਕੁਰਸੀ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਵੇਖਣ ਲੱਗ ਸਾਰਿਆਂ ਲਿਆਉਣ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕੀ ਫਤਵਾ ਜੋ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮੇ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜੁਮਾਤੁਲ ਵਿਦਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਹਦੇ ਹੋ ਜੁਮਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਕਿਵੇਂ ਵਿਦਾ ਹੋਣਾ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵਿਦਾ ਹੋਣਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਜੇ ਅੱਲਾ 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 ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਬੜਾ ਨਰਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਨਰਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੋਏ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਯੂਤੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਾਲ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨ ਵੀ ਅਤਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਿਫਤ ਵੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਕਾਮਯਾਬੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਰਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ ਮਖਲੂਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾ ਮਾ ਲਾ ਯੂਤੀ ਅਲਲ ਉਨੋਫੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਖਤ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ ਸਖਤ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਾਲਾ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਕੁਹਾੜੀ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦਾ ਵੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਕੀਕੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਨਵਾਜ਼ਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਨਰਮ ਮਿਜ਼ਾਜ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਬੜ ਕੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਲੀ ਕਰਾਮ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਵਾਜ਼ਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਇਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖੀਏ ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਲੀ ਕਰਾਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਇਹਸਾਨਾਤ ਇਨਾਮਾਤ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਦੀਆਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀਆਂ ਤੇ ਫਰਾਵਾਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਰਮੀ ਪੈਦਾ ਕੀਜੀਏ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਪੈਦਾ ਕੀਜੀਏ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਪਿਆਰ ਪੈਦਾ ਕੀਜੀਏ ਔਰ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਲੀ ਕਰਾਮ ਨੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਚੀਜ਼ ਜੋ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਮੋਮਨ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਚੀਜ਼ ਬੁਨਿਆਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਜੋ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਜਲਾਲ ਵਲੀ ਕਰਾਮ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਨਿਆ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿਓ ਮੈਸੇਜ ਦਿਓ ਪੈਗਾਮ ਦਿਓ ਫਰਮਾਇਆ ਵਲ ਮੋਮਿਨੂਨ ਵਲ ਮੋਮਿਨਾਤ ਬਾਜ਼ੁਹੁਮ ਔਲੀਆ ਓ ਬਾਜ਼ਿਨ
सुतिया नू जगाओ सौंदे जांदे जिवें बंदे जरा मुहब्बत ने एक बारी फिर कह दियो पूरी तवज्जो दे नाल कहो टेका लाने वाले बंदे ते बिल्कुल अखा ना मीटिया करो बाज तुसी फिर वुजू भी करन वास्ते नहीं जांदे। इस वास्ते टेक ला के नबी पाक ने फरमाया जिहड़ा सौ गया उहदा वुजू खत्म हो गया। इस वास्ते वुजू करन दा फिर तुहानू टाइम नहीं मिलदा ते टेक ला के अखा मीट छड़ दे। अल्लाह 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 सुल जलाल वल इकराम दा कुरान की आंदा फरमाया वल मोमिनून वल मोमिनात बाज़ुहुम औलिया ओ बादल फरमाया मोमन मरद मोमन औरत कौन ने फरमाया बाज़ुहुम औलिया ओ बादल एक दूसरे दे खैर खा दा नाम मोमन जे आ मोमन मरद मोमन औरत औरत औरतां दियां खैर खा हुंदियां ने मर्द मर्दां दे खैर खा हुंदे ने अपने अपने लैवल दे हिसाब दे नाल हर एक दी खैर खाई करन वाले हुंदे। फरमाया अल्लाह जुल जलाल वल इकराम ने इन्हां दी पहली निशानी ए वे एक दूसरे दी खैर खाई करदे ने। ए नहीं आंदे मरदा ते मरे डुबदा ते डुबे मैनू कादा आ मैं अपनी जिंदगी मेरे कोल अपना सवाल इहदे कोल अपना इहदा सवाल ए इहदियां अपनियां हरकतां दी वजह तों एवें होया है। अल्लाह दे बंदे अगर किसे कोलो कोई गलती हो जांदी है अगर कोई बंदा मुसीबत दे अंदर फस जांदा है ते मोमन बंदे दा किरदार ए नहीं के बंदा कह मरदा ते मरे डुबदा ते डुबे रुड़दा ते रुड़े ओए मुसीबत दे अंदर पिया ते पिया रे मिन्नू कादा मिन्नू की है ना ना अल्लाह दे पाक पैगंबर ले सलातो सलाम ने मोमन बंदे दी मुसलमान बंदे दी ए जनाब तलीम नहीं ना फरमाई। नबी ले सलातो सलाम सही बुखारी दे अंदर रवायत है सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला बयान करते ने नबी सलाम फरमाते ने अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यस्लिमु वला युस्लिमु। फरमाया लो जानदे हो मुसलमान बंदा जेड़ा मुसलमान दा भाई होया करदा वे और मुसलमान दे भाई दा आपस दे अंदर अंदाज की है। नबी सलाम फरमाते ने ला यस्लिमु वला युस्लिमु ए मुसलमान कदी भी मुसलमान ते जुलम नहीं करदा ए मेरे ढे चढ़ गया मेरे थले आ गया काबू आ गया लिहाजा हुन जो इहदे नाल हुंदा इहदे नाल सलूक कर लवा जिवें हुन हुंदा काबू जो आ गया वे बड़ी देर बाद पड़िया गया वत्तर न पिया होया सी हुन काबू आ गया जो इहदे नाल सलूक हुंदा कर लवा। अल्लाह दे पाक पैगंबर ले सलाम फरमांदे जे मुसलमान बंदा जेड़ा मुसलमान ते कदी भी जुलम नहीं करदा। फरमाया वला युस्लिम हो सिर्फ जुलम ही नहीं करदा बल्कि मुसलमान दा अंदाज है वे अगर वेंदा वे कोई मुसलमान पाई मुसीबत दे अंदर है कोई परेशानी दे अंदर है जरूरत दे वेले दे अंदर है फरमाया वला युस्लिम उस बंदे नू ओदे हाल ते छड़ भी नहीं देंदा बल्कि ओदा साथी बन जांदा है ओदा मददगार बन जांदा है ओदा हाल चाल पुछन वाला बन जांदा है ओदा हमदर्द बन जांदा ओदा रफीक बन जांदा है। अल्लाह दे पाक पैगंबर ले सलाम फरमांदे ने मन का नफी हाजत अखी हाजत मन का नफी हाजत अखी कान अल्लाह फी हाजत ही। फरमाया मुसलमानो अगर तुसा ये चाहते हो अल्लाह तुहाड़िया लोड़ा नू पूरियां करदा रवे अल्लाह तुहानू कदी भी कल्या ना छड़े अल्लाह तुहाड़िया जरूरतां नू पूरियां करदा रवे इमामे कायनात अलैहि सलाम फरमांदे ने मन का नफी हाजत अखीए जड़ा बंदा अपने किसे भाई दिया लोड़ा नू पूरियां करदा है अपने किसे भाई दी जरूरत नू पूरियां करदा है अपने किसे भाई दे काम दुनिया दे लालच दे अंदर नहीं ए ना के बंदा कहेगा बल्ले बल्ले ए बंदा ते जनाब बड़ा ही मेहरबान है बड़ा अखलाक दा आला है बड़ा किरदार दा आला है बड़ा ही चंगा है ना ना इज दियां गल्लां सेन दे अंदर ना आवल बल्कि अल्लाह ताला दी मखलूक समझ के अल्लाह दी रज़ा वास्ते बंदा किसे दे काम आवे किसे दी मदद करे किसे दा भला करे अगर ड्यूटियां भी करदा फिर भी ए नहीं मेरी ड्यूटी है मैं अपनी मर्जी करांगा ना ड्यूटियां दे अंदर बैठिया भी अल्लाह दी मखलूक ते नरमी करदा वे एदी जुबान भी अच्छी है एदा अखलाक भी अच्छा वे। अल्लाह दे पैगंबर ले सलाम फरमांदे ने ओ कायनात दे लोगो ऐसा बंदा जेड़ा कदी ओनू लोड़ा पै जाण अगर जरूरत पै जाण दुनिया दा निजाम नबी ले सलाम फरमांदे ने
कदे भी अल्लाह ताला उस बंदे नूं कल्या नहीं छोड़नगे, तनहा नहीं छोड़नगे। अल्लाह अल्लाह ऐसा भी होएगा अगर जांदियां जांदियां रस्ते दे अंदर अल्लाह पाक ने तेनू मोटरसाइकिल अता कीती है, अल्लाह ने गड्डी अता कीती है, एक मुसाफर बंदे नूं वेखना वे एवें पैदल जाण दी मुशक्कत उठा रहा वे, दिन दा वेला है आसान जिहा रस्ता वे, उत्थे कोई खतरा भी कोई नहीं, फिर बंदा मुसलमान भी होवे ते नेकी नूं जाया क्यों कर दे। एक बंदा तलब रखदा यार मैनू भी नाल लै जा, एक कहिंदा कसमां नूं खा मैं तेनू एवें नाल लै जा। अल्लाह अल्लाह अगर अमन वाला रस्ता ते ऐसी जगह ते नेकियां नूं जाया करन दी की जरूरत है। अल्लाह दे बंदे एक वेला ऐसा भी आएगा अल्लाह तेरे वास्ते इहदे नालों बेहतर जरूरत दा इह तमाम इंतजाम फरमा देवेगा। और मैनू याद है मैं ना जदों पढ़दा सा ते लाहौर दे अंदर एक मदरसे दे अंदर जांदे, एक दिन ना पढ़दिया पढ़दिया बड़ा लेट हो गए ते मैनू जरूरत पै गई कि मैनू सवारी जिदे ते आन जांदा है तमाम सी वह सवारी मेरे कोल कोई नहीं। गल सुनवाई ठीक सारी गल है, लेकिन अगर सबक बंदा समझे ना अल्लाह अल्लाह मैं एक जगह तक पहुंचिया वा उस मोड़ ते पहुंचिया वा जिते बड़ा मैनू छोटा जिहा सा डर लगे, रात पै गई है शाम पै गई ते मैं कहा काश ऐसा होवे कि मैनू कोई चीज लभ जाए ते मैं इतों सवारी ते बह जा। अचानक एक मोटरसाइकिल आई है मैं उहदे पिछे बह गया ते मैं दिल दे अंदर सोचन लग पिया अल्लाह ने कैसी है मेहरबानियां की दी है। ते फौरन मेरे दिल दे अंदर ख्याल आया अज तो 10-15 दिन पहले जदों तू इतों साइकिल तो गुजरदा सा पिया एक बंदे ने तेनू हाथ दिता सी ते तू साइकिल ते बिठा के इन्ना सफर कराया सी। अल्लाह दी इज्जत दी कसम मिंबर ते खड़ा ओही मुकाम है उसे जगह ते मैनू लोड़ा पईआ ने, मैं बंदे नू साइकिल ते बिठाया अल्लाह ने मैनू मोटरसाइकिल ते बिठा दिता। ए अल्लाह ताला किसे दी नेकी नू जाया नहीं जे करदा। इस वास्ते लोगो आ नेकी जेड़ी है छोटी होए या बड़ी होए हजरत इंसान दे नाल नेकी करिया कर। अल्लाह दे पाक पैगंबर ने सलातो सलाम फरमांदे ने अल्लाह सुल जलाल वल इकराम उस बंदे दियां लोड़ां ते थोड़ा जरूर जरूर पूरियां करदे ने। फरमाया वा मन फर्राजा अनिल मुस्लिम कुरबातिन, अल्लाह दे पाक पैगंबर ने सलाम फरमांदे ने अगर कोई बंदा मुसलमान दी मुसीबत ते दुख तकलीफ नू दूर या दूर कर दे नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने फर्रजल्लाहु अन्हु बिहा, फरमाया अल्लाह दे पाक पैगंबर ले सलातो सलाम ने फर्रजल्लाहु अन्हु बिहा कुर्बतुम मिन कुरब यौमिल कियामत, फरमाया लोगो जड़ा बंदा दुनिया दे अंदर लोगों के दुख दूर करन दी कोशिश कर दे लोगों दी तकलीफां दा मदावा करन दी कोशिश कर दे परेशान लोगों का मददगार बन जाता है दुखी लोगों का साथी बन जाता है। इमामे कायनात अली सलाम फरमाते ने अल्लाह ताला ऐसे बंदे दी नेकियों नूं जाया नहीं करता बल्कि जड़ा बंदा दुनिया ते लोगों के काम आंदा है। अल्लाह दे नबी फरमाते सहीह बुखारी दे अंदर वाते फरमाया कियामत वाले दिन बड़े लोग दुखी होणगे बड़े परेशान होणगे जड़ा बंदा दुनिया ते लोगों के काम आंदा है लोगों का एहसास करन वाला है लोगों दी परेशानियां दूर करने वाला है लोगों के दुख दूर करने वाला है। अल्लाह के नबी फरमाते ने अल्लाह ताला इस बंदे दी इस नेकी नूं महफूज कर लेंदे ने कबूल कर लेंदे ने ते फिर एदा बदला एवे देंगे अल्लाह ताला इस बंदे तो कयामत दे सारे दुख ही दूर फरमा देंगे। अल्लाह दे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद बोलो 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 बल्ले बंदे जना मोंडिया नाल पैर हाथ रख के ते सोने ने आ वियाशी करदे ने जुमा पढ़न आए भी अल्लाह अल्लाह मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद सामने फिर फ्रंट ते बंदा बैठा होए ते सौवी जाए अद्धा जुमा ते फिर उंजी भुल जाए। इमाम अलंबिया जनाबे मुहम्मद बंदिया नूं आप ही पता लग जांदे जिहड़े सुणदे तुसीं बेशक ना वेखो मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद इमाम अलंबिया जनाबे मुहम्मद। कई बंदिया के ना नजर होंगी इन्हें जुमा सारा ध्यान ना सुनना उ बंदा सौ जाए तो फिर कादी गल है मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद इमाम अलंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सतारा मुसलमान जेड़ा बंदा किसी के अंदर कोई ऐब वेंदा गलती वेंदा ओ तू की करना इंज नहीं होना चाहिए तू की कीता इंज भी
नहीं होना चाहिए। अल्लाह इतो उठ के उत्थे जाके पता अज की होया मसीते, पता अज फलानी जगह की होया, फलाने बंदे ने की किया, फलाने की किया। अल्लाह अल्लाह फरमाया इंज नहीं होना चाहिए। वेखे आई ते अपने सीने अंदर इस गल नूं दफन कर ले। फरमाया मन सतारा मुसलमन सतारा अल्लाह यौमल कयामा। तू किन्ने बंदे ने जिन्हां दे सामने इहदे ऐप नूं खोल सकना है। जिन्नी मर्जी मेहनत कर ले, कोशिश कर ले, हुण ते आसानी हो गई है। फेसबुक ते भावें चाड़ दवे, भावें फेसबुक ते वीडियो बना के भेज दे, कादे वास्ते की किरदार की तेनूं मिलेगा। इहदे बदले दे अंदर अपने वास्ते गवाह बनाना पिया। ये सारे तेरे वास्ते जहन्नम दे गवाह बन गए ने, जिन्हां ने तेरी ए जनाब गलती वेख ली है, जिन्हां ने किसी मुसलमान की जलालत तेरे मोबाइल के जरिए वेख ली है। ओए कमलिया, इन्हां हरकतां नूं करन तो पहले 100 वारी सोचिया कर। इहदा दुनिया के अंदर फायदा होए या नहीं होए, लेकिन कयामत वाले दिन जलील तू जरूर हो जाएगा। अल्लाह दे पाक पैगंबर ने सलाम फरमाते ने, जिहड़ा बंदा दुनिया के अंदर किसी एक बंदे दे ऐप ते पर्दा पा दिंदा है, कयामत दा दिन होएगा जो अरबा खरबा लोगों के सामने लोगों के ऐप खोले जाते हो। अल्लाह ताला उस जगह ते अपने उस बंदे नूं रुसवा नहीं करेगा, उस बंदे नूं परेशान नहीं करेगा, उस बंदे नूं जलील नहीं करेगा, उस बंदे दे ऐप लोगों के सामने नहीं खोलेगा। इस वास्ते लोगो, ये बड़ा अजीम रिश्ता जे लोगों के नाल मुहब्बत वाला, लोगों के नाल प्यार ते तल्लक वाला, लोगों के नाल एहसास करिया करो, एक दूसरे ते एहसान करिया करो। जनाबे सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला दी बात याद आई है। अल्लाह दे पैगंबर ने सलाम दे चचा दे बेटे आ जनाब बयान कर दे, मस्जिद दे अंदर तवाफ इतकाफ दी हालत दे अंदर ने आंदे ने, अन्नहु काना मुतकिफन फी मस्जिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दे पैगंबर दी मस्जिद दे अंदर इतकाफ कीता, फाताहु रजुलुन फसल्लम अलैहि सुम्मा जलासा। फिर ओ जनाबे उन्हां दे कोल इक बंदा इतकाफ दी हालत दे अंदर आ गया, सलाम कीती है ते कोल आके बह गया। फकाल लहु बनु अब्बास, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते ने, या फलानो अराका मुक्ताइबन हजीनन। इंज लगता जिवे परेशान है, गमजदा, किसी तकलीफ दे अंदर मुसीबत दे अंदर है। कहिंदा ना अम या बना अम्मे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह दे नबी दे चाचा दे बेटा एवें गल है, मैं फला फला बंदे दा हक देना लेम देन दा मामला वे, वेला करीब आ गया, वक्त वादा करीब आ गया वे। अल्लाह अल्लाह मैनू कसम, मेरे कोल कोई शह नहीं जेड़ी मैं उन्हों अदा कर सका, मेरे पल्ले कुछ नहीं, लेकिन वादा मुआदे दा टाइम आ गया वे। ते सैयदना हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला इत्तकाफ दी हालत दे अंदर फरमांदे ने, अफला उकल्लिमु फीका, अगर तू आना ते मैं ओदे नाल तेरे बारे अंदर गल करा। आंदा इन हबावता, अगर तुसी पसंद करो तुहाडी मेहरबानी है, अगर तुसी गल करो कोई काम बन जाए ते तुहाडियां मेहरबानी है। अल्लाह ला फंताला इब्नु अब्बास हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इवे करके जुतियां फड़ लिया ने। सुम्मा खराजा मिनल मस्जिद, मस्जिद नबी चो बाहर निकल गए ने। ए बंदा फकाल लहुर रजुल, ए बंदा जड़ा जरूरतमंद आया है, ए जल्दी नाल बोल के आंदा, अनसीता मा कुंता फीए, भुल गयो तुसी ते इतकाफ बैठी होए हो, तुसी इतकाफ दी हालत दे अंदर मस्जिद दे अंदर निकलदे जा रहे हो। सैयद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमांदे ने, लाल नहीं मैं भुलिया नहीं कि मैं इतकाफ दी हालत दे अंदर, वलाकिन्नी समेतु साहिब हाज़ल कबर। अल्लाह दे पैगंबर सलातो सलाम दे रोज़ा पाक दी तरफ सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इवें करके इशारा किया। फरमांदे ने मैं साहिब कबर दे कोलो सुनिया, वल अहदु बई करीब, ते अजे ज्यादा देर भी नहीं गुजरी, अजे ज्यादा अरसा भी नहीं गुजरिया। फदमात अयनाहु, ते सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास अखा दे अंदरों आंसू जारी हो गए ने। आमिना दलाल अली सलाम दा दौर याद आया, पैगंबर दियां मुहब्बतां वाले वेले याद आए, नबी अलैहि सलातो सलाम दे अजनाब फरामीन याद आए, ते पैगंबर दा ओ मुहब्बत वाली सोबत याद आई है। सैयदना हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रोंदिया रोंदिया कहिंदे ने, वाहो अयकूलो, साहबे कबर ने फरमाया सी, मम मसाफी हाजत अखी व बलग फीहा। नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने, जड़ा बंदा किसे दी लोड़ थोड़ जरूरत वास
पासे ओदे नाल चल पैंदा वे बाबा ला गफिया ते ओदी लोड़ ओदी जरूरत नू पूरियां कर देंदा वे ओदी लोड़ नू पहुंच जांदा वे ओदी जरूरत पूरियां हो जांदी है। अल्लाह दे पैगंबर अलैहि सलाम ने फरमाया कान खैर अल्लाह, अल्लाह दे पैगंबर अलैहि सलाम फरमांदे ने उस बंदे वास्ते जेड़ा किसे नाल तुर पैंदा है किसे नाल चल पैंदा है। आका फरमांदे ने मने तकाफा आशरा सिदीना, अल्लाह दे नबी फरमांदे ने अल्लाह ताला उस बंदे नू दसा सालां दे इतकाफ दा सवाब अता कर देंदे ने। एक बंदा मस्जिद के अंदर बैठा इतकाफ दस दिन, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास आंदे ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जेड़ा बंदा आ किसे दे काम आंदा किसे नाल चल पे तेनू जरूरत पै गई है साहब असीयत बंदा सिफारिश चलती है ओ बंदा गल करेगा ते बंदे दी गल मनी जाएगी किसे बंदे दे जना मामला अंदर आसानी हो जाएगी। इमाम कायनात अली सलाम फरमांदे ने दसा साल के इतकाफ दे नालों भी ज्यादा उस बंदे नू अल्लाह जरो सवाब अता करनगे। वामने तफका का वामने तकफा यौमने बतगा वजहिल्लाहि तआला जालल्लाहु बैनहु व बैनन नार सलासा खनादिका, अल्लाह दे पैगंबर ने सलाम फरमांदे ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास बयान करदे नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जान दियो जेड़ा बंदा एक दिन इतकाफ कर दावे अल्लाह ताला उस बंदे नू जहन्नम तो तीन खंदका दूर कर दिंदा है। एक खंदक जिवें जमीन आसमान दा सामने इन्नी ज्यादा बल्कि इहदे नालों भी ज्यादा। फरमाया जिहड़ा बंदा दसा दिनां दा इतकाफ करदा है इहदे मुकाबले दे अंदर दसा सालां दा इतकाफ जिहड़ा है इह कितनी ज्यादा कीमती बात है। हज़रात सैयदना हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने मस्जिद के अंदर बैठे हुए इतकाफ का ख्याल नहीं किया बल्कि अपने भाई की मदद वास्ते सिफारिश वास्ते तुर पे। अल्लाह अल्लाह असी की करने आ चंगी सिफारिश ते जे कोई बंदा तरला करे ते फेर करने आ ते जे किते हाथ अड़दा होए ते बंदा फसदा होए ते फिर असी उहदे कहण तो बगैर ही करदे ने। क्यों भाई शकील? बंदा काबू आउंदा होए सही पता लग जे बंदा फड़िया गया काबू आ गया फस गया। मई अशफा अशफा तन हसन तैया कुल्लाउ नसीब मिनहा, मई अशफा शफा तन सैया तैया कुल्लाउ किफल मिनहा, वकान अल्लाहु अला कुल सही मुकीता। एवें कारखानेदार एक दूजे को जाके बह जाते ने या जनाब वर्कर किसी मामले के अंदर साहब दे कोल पड़िया गया वे चोरी पड़ी गई है ओदी सुस्ती पड़ी गई है या होर कोई कमी कुताई है एवें जाके कई बंदे गल सुना लग पे इंज भी कर दे इन्हें एवें भी किया हूँ कब मैं तुहानू पहले ही दसना सी इंज भी ये करता रहा फलाने मौके ते इन्हें इंज भी किया। मेरे रब फरमाते ने अगर चंगी सिफारिश करेगा तेरे वास्ते मैं अपने कोल उन्हें संभाल के रखांगा, अगर भैड़ी सिफारिश करेगा लोड़ भी तेनों कोई नहीं सी धक्के नाली जाके मुंशी दे कोल बह गया वे धक्के नाली जाके मालक दे कोल बह गया वे धक्के नाली जाके थाने बह गया वे धक्के नाली जाके उन्हां दे घर बह गया वे जिन्होंने अज ना बोंदे ते परजा करवाया उन्होंने दसदा है ये इंज करता रहा इंज करता रहा है। अल्लाह फरमाते ने मई अशफा शफा तन सैया तैया कुल्ला हो किफलो मिनहा, फिर याद की अल्लाह ने तेरी इस बुराई नू संभाल लिया वे। एक वेला आएगा जमीन ते भी एदा तू सामना करेगा, एक वेला आएगा वकान अल्लाह अला कुल शय मुकीता, जमीन ते भी तेनू एदा बदला दिता जाएगा आसमान ते भी एदा तेनू बदला यानी कियामत आले दिन भी तेनू एदा बदला चुकाया जाएगा। इस वास्ते अल्लाह दे बंदे अपने वास्ते मुश्किल ना कड़िया कर, लोगा ते नरमी कर आसमान वाला तेरे ते नरमिया करेगा, लोगा ते एहसान कर अल्लाह तेरे ते एहसान करेगा, लोगा वास्ते आसानिया दे दरवाजे खोल अल्लाह तेरे वास्ते दुनिया आखरत दे अंदर आसानिया दे दरवाजे खोल देवेगा। ना ना एवे कदी ना होवे कि बंदा मुसलमान भी होवे ते किसी का नुकसान हुंदा ते एवे धक्के नाल ही जाके घुस जावे धक्के नाल ही जाके मेहरबान बन जाए अगले ते इहने एवे कीता एवे कीता। इमामे कायनात इमाम भैया जनाबे मुहम्मद बाहर आले भी जरा मुहब्बत नाल हिस्सा पाओ मेरे तुहाड़े पीरो मुर्शिद इमाम अल अंबिया जनाबे मुहम्मद
सही बुखारी के अंदर वाते सैयद हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने फरमाया अला कुल्ले मुस्लिम सदका नबी सलाम फरमाते ने हर मुसलमान बंदे ते सदका वे हर बंदा मुसलमान जड़ा सदका करया करे कीला अरअयता इल्लम यदे अल्लाह दे पैगंबर अलैहि सलाम जी जेड़े बंदे कोल है ही कुछ नहीं जेड़ा कुछ देन दी ताकत ही नहीं रखता ओ की करे नबी अलैहि सलाम फरमाते ने या ता मिलो बे यदिए फयनफउ नफसहु व यतसद्दको नबी अलैहि सलाम फरमाते ने उस बंदे नु चाहिदा ए वे अपने हाथ दे नाल मेहनत मजदूरी करे मेहनत मजदूरी करके अपने आप नु भी फायदा पहुंचाए ते नाले सदका भी करे अल्लाह दे नबी जी अरअयता इल्लम यस्ताते अगर मजदूरियां करन दी वी ओ बंदा ताकत नहीं रखदा अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलाम फरमांदे ने अगर मजदूरियां करके पैसे धेले दे नाल ए बंदा सदका करके अजरो सवाब हासिल नहीं कर सकदा नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने फिर इस बंदे नु चाहिदा ए वे एवे करे नाल आ कोई बंदा वेंदा है अज रब जांदे आ जांदे आ रेड़ी जांदी है पई बंदे ने अपने उत्ते लालची है ना बंदा हजरत इंसान लोग कहंदे ने तेनू फाका दा पिया सी इन्ना भार चुकन दा जिन्ना चुक सकना उन्ना ही चुकना सी डेढ़ लाख कमाण वाले तू नहीं आंदा मेरी दो लाख होनी चाहीदी है जेड़े बंदे दी 5000 दी दिहाड़ी लगदी है ओ कहंदा 10000 दी होनी चाहीदी है जे मजदूर ने थोड़ा जिहा ज्यादा लोड चुक लिया वे तेनू गल्लां कर कर के मार देना है यार इहदे ते घर इहदे वी घर दे अंदर बच्चे मौजूद ने इहदे सीने दे अंदर वी दिल मौजूद है इहदा वी जी करदा है मैनू ज्यादा तो ज्यादा मजदूरियां मिलन ते रात दे अंदर असीं ऐसा बंदा वेने आ जिहड़े जिन्हें अपनी ताकत तो ज्यादा बोझ उठा लिया लालच कर दिया यार थोड़ी मजदूरी ज्यादा बन जाएगी इन्हें बोझ उठा लिया असीं उहनू गल्लां कर कर के मार देने आ असीं उहनू मुरा बुरा भला कहिंदे आ चलो हुण लियांदे ते आप ही कर मेरे कोलो नहीं हुंदा आ कदी एवें उवें मुसलमान बंदा होवे नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने उहदे ते नरमियां कर देवे किसे बंदे नू उंजी ना ला दे चल यार इहदे नाल ला के थोड़ा समान इहदे कोल अंदर करवा दे चल इहदे पिछे ला के धक्का ही ला दे आ जे अल्लाह तौफीक दे ते आ बंदा आ जनाब उहदे नाल हथ ला के थोड़ा धक्का ला के उहनू अगे चला देवे ओए कमलिया दुनिया दा निजाम ही दुनिया ते नेकी छोटी मिले बड़ी मिले उहनू साया ना करिया कर एवें लोकां दे नाल ओए मत्थे ते अखां रख के ना लड़िया कर जिवें लोकां दे नाल करेगा उसे जगह ते उसे मुकाम ते अखां तेनू तेरे रब दियां मिलणगियां अगर लोकां दे नाल ओए नरमी करेगा ते नरमियां अल्लाह दे पैगंबर फरमांदे ने अगर मालो दौलत दे जरिए सदका नहीं कर सकदा किसे दा हाथ ही बटा देवे किसे दे नाल जनाब उहदी मदद ही कर देवे अल्लाह अल्लाह जिस्मानी तौर ते उहदी मदद कर देवे अरअयता इल्लम यस्ताते सोने अगर कोई बंदा ए भी नहीं कर सकदा इन्ना भी नहीं कर सकदा अल्लाह दे नबी फरमांदे ने यामरो बिल मारूफ अविल खैर उस बंदे नु चाहिदा लोकां नु नेकी दियां गल्लां दसिया करे लोकां दे अंदर खैर दियां बातां नंगदिया ओए नौजवानो गप्पां जो मार दियो पे चलो को 5-10 वारी दरूदे पाक ही नबी पाक दे पढ़ लवो ओए नौजवानो इत्थे जो वक्त जाया कर दियो पे आओ मस्जिद दे अंदर आके नमाज ही पढ़ लवो कुरान पाक दी तलावत ही कर लवो अल्लाह अल्लाह नेकी दी गल दस दिंदा वे अच्छी बात दस दिंदा वे आका फरमांदे ने ए भी मुसलमान दी तरफो सदका वे अल्लाह दे नबी जी अरअयता इल्लम यफअल अगर इना काम भी बंदा नहीं कर सकदा अल्लाह दे पाक पैगंबर अलैहि सलाम ने जड़ी आखरी दर्जा सदके दा बयान कीता है मुसलमानो ए भी अगर मेरे तुहाडे अंदर आ जावे अल्लाह दी कसम ए ए भी बड़ी बात है नबी अलैहि सलाम फरमांदे ने युमसिकु अनिश्शर फइन्नहा सदकातुन ओ जे कोई भी नेकी नहीं कर सकदा ना पैसे दे सकना ना जिस्मानी तौर ते किसे दी मदद कर सकना ना खैर दी गल किसे नू कह सकना फरमाया फिर कम से कम इन्ना को मुसलमान बन जा के तेरे मुसलमान दे कोलो किसे बंदे नू कदी नुकसान ना होवे कदी किसे मुसलमान नू कोई तकलीफ ना पहुंचे कदी किसे मुसलमान दा तू बुरा ना करे अल्लाह दी कसम किवें हो सकदा इनू साफ कर ले हर मुसलमान वास्ते साफ तू कर ले अल्लाह तेनू शर तो भी बचा देंगे ते जहन्नम तो भी बचा देंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया सी ना हजरत अनस फरमाते ने मुसनद अहमद की रवायत है अल्लाह के नबी दे कोल बैठे नबी पाक फरमाते ने एक जंती बंदा आने लगा जे वेखिया
इन सारी सियाबी आई आए ते दाड़ी जो जनाब ताजे पानी दे कतरे कर दे जुती फड़ी दो तीन दिन वे रहा। अब्दुल्ला बिन अमर बिन आसंद ने वेखा सी कर दे की ने तीन रात वास्ते उन्हां दे घर इख्तसार टाइम मुक गया उन्हां दे घर क्या उन्हां दे घर रहे ने मेहमान बन के कुछ नहीं वेखिया बस रात नूं जदों किते को पासा मारदे ने उदों सुभान अल्लाह अलहमदुल्ला दी आवाज आउंदी है बाकी कोई खूबी इन्हां दे अंदर मौजूद नहीं। तिना दिनों तो बाद आके आ मैं ते ए लभण वास्ते आ लभिया कोई शाय नहीं। एक अंसारी सहाबी आंदे ने बस जो वेखे ओही है वे जान लगे ते आंदे ने एक गल सुन लै एक चीज वह भी मेरे अंदर है जिहड़ी तू नहीं वेख सकिया जिन्हों वेखण दी तेरे अंदर ताकत कोई नहीं वह कड़ी चीज है। सारी सियाबी आंदे ने ऐ जेड़ा दिल दी जमीन है इस दिल दी जमीन दे अंदर मैं कदी किसे दा बुरा नहीं सोचिया मैं कदी किसे दे बारे अंदर बुराई नहीं रखी। ते सैयद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास आंदे ने सैयद हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस आंदे ने बाकी अमल दे मैनू एडे खास नजर नहीं आए अलबत्ता मैनू यकीन है वे तुहाडे इस अमल की वजह तो अल्लाह दे पैगंबर ने चलदियां फिरदियां तुहानू जन्नत दियां बशारत दे दितियां ने जन्नत वास्ते ते इनिया मेहनत करन डे आ जन्नत वास्ते ते इनिया कोशिशां करने आ पे और जे जन्नत जिउंदी ही मिल जाए और जन्नत दी खुशबू दी पहली किस्त अगर रब दी जमीन ते चांदी हो ते अपने दिल नू साफ कर लवो अपने ढिड नू साफ कर लवो अपने दिमाग नू साफ कर लवो इनू साफ करके लोगां दे नाल नरमियां करनियां तुहाडा काम है दुनिया आखरत दे अंदर कामयाबियां आता कर देना अरसवाले रहमान दा काम है। अल्लाह दे नबी दे सहाबी ने नेकी कीती है अपने साथी मुसाफर दे बड़ी मशहूर हदीस है मुसाफर बंदे नू खाना खिलाण वास्ते चिराग गुल कर दिता है आप एवें मुंह हलांदा रहा वे ते मेहमान रज के खाना खादा वे इमामे कायनात दे सामने आया ते सुबह दे वेले दे अंदर वेखिया की है अल्लाह दे नबी मुस्कुरा रहे ने अबू तलहा अर्ज करदे ने सोनिया मुस्कुराई जा रहे हो फरमाया अबू तलहा तेरा आका नहीं मुस्कुरा रहा मैं आमिना दा लाल ही नहीं मुस्कुरांदा पिया बल्कि अरस्ते रहमान भी अपने अरस्ते मुस्कुरांदा पिया सोनिया गल की है फरमाया वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा वमन युकश्शुह नफ्सिही फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून। और तेरे इस किरदार की वजह तो तू जमीन ते रब दे बंदे नाल एवें सादे जे बंदे नाल जेड़ा एवें चलदियां चलदियां मेहमान बनया ओदे नाल एडा चंगा सलूक कीता ही आसमान वाला अपने अरश ते बह के तेरे वल वेख के मुस्कुरांदा पिया आमिना दलाल मस्जिद नबी दे मुसल्ले ते बह के तेरे वल मुस्कुरांदा है पिया जन्नत दे राही बनीए जन्नत दे राही बनीए आ दुनिया दिया मुसीबतां दुनिया दे रौले रप्पे चखड़ छोटियां छोटियां गल्लां तो दिल काले कर ले बैले कर ले मैं तेनू दसांगा वेला आते लैंदे ओए कमलिया ऐ दुनिया दी दौलत ऐ दुनिया दा मालो मनाल ऐ दुनिया दियां खैमां जिहड़ियां ने इन्हां दी कोई हसीयत नहीं हू इन्हां दी कोई औकात नहीं हू लम्हे दे अंदर जिंदगियां बदल जांदियां ने लम्हे दे अंदर हालात बदल जांदे ने वल्ला आखिरा तो खैरुम वाबका ओ हमेशा वाली जिंदगी वाल ध्यान कर हमेशा वाली जिंदगी वाले पासे सोचिया कर ए दुनिया नू तरजीह ना दिया कर उस आखिरत नू तरजीह दिया कर। जे रब ने कयामत ए कह दिता तेरा जे लोकां दा हिसाबो किताब बाकी है अल्लाह दी कसम है जिंदगी भर दियां नेकियां मुक जाणगियां जहन्नम दा बालन बन जाएगा ते जे नेकियां थोड़ियां थोड़ियां ने अल्लाह दी कसम है मखलूक ए खुदा नाल तेरा चंगा सलूक होएगा अल्लाह फरमान के ओ आया वे जेड़ा नेक बड़ा ज्यादा नहीं सी लेकिन मेरी मखलूक दे उते रहम करन वाला सी जान दियो कुत्ते दे बच्चे नू पानी पलीत नापाक औरत ने नापाक कुत्ते दे बच्चे नू पानी पिलाया आसमान तो रब ने फरमाया तेरे गुनाह भी माफ ने तेरे लिए जन्नत भी अलाट है सौ गजना बंदियां दे उते जुल्म करके कतल करन वाला मेरे रब ने एक वेला आया उस बंदे दी तौबा भी कबूल कर ले
लिए हजरात अपने अंदर नरमियां पैदा कीजिए, अपने अंदर आसानियां पैदा कीजिए। एक बिल्ली नू बन के मार देने वाली बीबी इमाम कायनात ने फरमाया जहन्नम दा बालन बन गई है। नेकोकार होने के बावजूद बिल्ली ते जुलम कीता, जानवर ते जुलम कीता, अल्लाह ने जुलम की वजह तो अल्लाह की कसम भुखिया प्यासिया रखने की वजह तो अल्लाह ने जहन्नम के अंदर सुट दिता है। और तू हजरत इंसान नू दुख देना, हजरत इंसान नू तकलीफ देना, फिर कहना मैं बड़ा नमाजी आ, मैं बड़ा हाजी आ, मैं बड़ा नेकोकार, मैं सहरिया अफतारिया का एहतमाम करना। की फायदा तेरिया सहरी अफतारिया का जे मखलूक खुदा तेरे तो तंग ते परेशान है। अल्लाह अल्लाह दुनिया ते नेकी करना तेरा काम है, दुनिया ते आखरत दे अंदर कामयाबियां दे नाल तेनू हम किनार करना अरश वाले रहमान दा काम। सुभान अल्लाह किथे गई ओ दुनिया दे नाल तलक चंगे दी वारी तुसीं सुभान अल्लाह ही नहीं आंदे। तुहानू भी कम पै सकदा, मैनू कल्ले नू कम नहीं, तुहाडे नाल तुहानू भी पै सकदा। अल्लाह सारिआं नू दुनिया च भी कामयाब फरमाया, आखरत नू भी कामयाब। अल्लाह तुहानू सारिआं नू बेहिसाब जन्नत अता फरमाए, बगैर हिसाब दे जन्नत अता फरमाए, बेहिसाबियां दुनिया आखरत च नेमतां नाल माला माल फरमाए, इत्थे भी अता फरमाए, उत्थे भी अता फरमाए, उत्थे रहमतां दे चल दे फवारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। इनू थोड़ा जहा साफ करते मखलूके खुदा ते रहम करते नमाज पढ़िए, उत्थे रहमतां दे चल दे फवारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। ओ पहले पूजी हुई मच्छी दी मेहमानी होवेगी, सदा रहन वाली उत्थे ओ जवानी होवेगी, जाके मच्छी दे लजीज ते करारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। दाढ़ी मुछ कोली दरालिया बंदिया लगदा दस साल ठहर के जाना वे, दाढ़ी मुछ कोलो शकल बे नियाज होवेगी, दाढ़ी मुछ कोलो शकल बे नियाज होवेगी, हुसन नबी यूसुफ दा दाऊद दी आवाज होवेगी। बत्तिया साल दे जवान होते सारे होनगे, विच जन्नता दे अजब नजारे होनगे। खांदे वन ते सवन्ने उते फल होणगे, खांदे वन ते सवन्ने उते फल होणगे, सोने चांदी दियां इट्टां दे महल होणगे। अल्लाह तुहानू सारिआं नू अता फरमा दे, खांदे वन ते सवन्ने उते फल होणगे, सोने चांदी दियां इट्टां दे महल होणगे, कसतूरियां दे लगे विच गारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। कोई लेटे आ ते लेटे आई खाई जाएगा, एहतराम इन्ना मुहब्बत इन्नी है, कोई लेटे आते लेटे आई खाई जाएगा, जेड़ी निम चाहे ओही हंडाई जाएगा, उथे सोचा दे चल दे इशारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। उथे रहमतां दे चल दे फवारे होणगे, उथे रहमतां दे चल दे फवारे होणगे, विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे। आखरी जुमला जे जिहड़ा बंदा पूरे जुमे दा नहीं बोलिया मैनूं यकीन है वह भी बोलेगा, किड्डा सोहना वेला दिल बहार होवेगा, किड्डा सोहना वेला दिल बहार होवेगा, जिस वेले सोने अल्लाह दा दीदार होवेगा, किड्डा सोहना वेला दिल बहार होवेगा, जिस वेले जन्नत विच अल्लाह दा दीदार होवेगा, उत्थे वेखदे सारे ही प्यारे होणगे,
ਵਿੱਚ ਜੰਨਤਾ ਦੇ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰੇ ਹੋਣਗੇ। ਸੋਹਣਿਆ ਮਾਲਕਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਬੜੇ ਆ, ਖਤਾਕਾਰ ਬੜੇ ਆ, ਸਿਆਹਕਾਰ ਬੜੇ ਆ, ਪਾਪੀ ਬੜੇ ਆ, ਜਹਾਨਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਆ। ਮਾਲਕਾ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਆ, ਤੇਰੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਕੇ ਇਸ ਮੁਕੱਦਸ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਪਾ ਕਰਕੇ ਬਗੈਰ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਨਸੀਬ ਕਰ ਦੇ। ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖੀ, ਸਾਡੇ ਅਮਾਲ ਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖੀ, ਬਸ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ। ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾ। ਅੱਲਾ ਟੁੱਟੇ ਫੁੱਟੇ ਰੋਜ਼ੇ ਜਾਂ ਅੱਲਾ ਟੁੱਟੇ ਫੁੱਟੇ ਕਿਆਮ ਸਦਕਾ ਤੋਂ ਖਿਰਾਤ ਕਰ ਸਕੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਸਾਹ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਮਾਣ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ 'ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ 'ਤੇ ਤਲਬਗਾਰ। ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਰਹਿਮ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦਰਗੁਜ਼ਰ ਫਰਮਾ ਲੈ, ਅੱਲਾ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਖਾਸ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਆਪਣਾ ਫਜ਼ਲ ਫਰਮਾ ਕੇ ਮੌਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ, ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਫਰਮਾ ਲੈ। ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ, ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਗੈਰ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਕਰਨੀ ਆ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਸਾਹ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਜਬ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖੀ, ਦੀਨੇ ਸਲਾਮ 'ਤੇ ਕਾਇਮ ਰੱਖੀ, ਮੌਲਾ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ, ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਿਆ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਖੈਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ। ਮੌਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਗਰੂਰ ਹੈ, ਨਾ ਤਕੱਬਰ ਹੈ, ਨਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹੀ, ਨਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ, ਨਾ ਕਿਰਦਾਰ, ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮਾਲੋ ਦੌਲ, ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਆਜਿਜ਼ਾਂ, ਮਿਸਕੀਨ ਆ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਦਿਲਾਂ ਵਾਲੇ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਜਿਸਮਾਂ ਵਾਲੇ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਇਮਾਨਾਂ ਵਾਲੇ। ਮਾਲਕਾ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਸਹਾਰਾ, ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਤਲਬਗਾਰ ਆ, ਬਸ ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਰਹਿਮਤ ਮਿਲ ਜੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੌਲਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਾਲਕਾ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਬੇ ਔਲਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨੇਕ ਅਤੇ ਸਾਲੇ ਨੂਰੀਨ ਔਲਾਦ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਰੱਬਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲ ਵੀਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨੇਕ ਅਤੇ ਸਾਲੇ ਵੀਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮਾਲਕਾ ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੁਸਤਕਿਲ ਬਿਮਾਰ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਛੁਡਾ ਕੇ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਬੇਟੀਆਂ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਸਿਹਤਾਂ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ, ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਲਦੈਨ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਮੌਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗ ਬਣਾ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੱਦ ਨਿਗਾਹ ਵਸੀ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਰੱਬਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦੇ। ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਮਾਜ਼ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੇਰੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਕਰਵੜ ਕਰਵੜ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਸੁਭਾਨ ਰੱਬਿਕ ਰੱਬਿਲ ਇੱਜ਼ਤ ਅੰਮਾ ਯਸਿਫੂਨ, ਵਸਲਾਮੁ ਅਲਲ ਮੁਰਸਲੀਨ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ।